الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله سائل كل راع أما استرعاه أحفظ ذلك أم ضيعه حتى يسأل الرجل عن أهل بيته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حضرات علماء کرام بزرگان محترم کارکنان اسلامک دعوی سینٹر مبرز معزز سامعین ماہانہ اجلاس منعقد ہو رہا ہے اور خطاب کے لیے موضوع دیا گیا ہے اولاد کی تربیت کیوں اور کیسے کریں. یہ موضوع بڑا ہی اہم ہے، کافی وسیع ہے، انتہائی سنجیدہ، اور اس موضوع کی اہمیت اس ناحیے سے اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کیونکہ آج کی مشغول زندگی میں بہت کم لوگ ایسے ملیں گے جو اپنے نفس کی اصلاح، اپنے گھر کی اصلاح، اپنی اولاد کی تربیت کے تعلق سے فکر مند ہوتے ہیں. آپ کو اکثریت ایسی ملے گی جو اپنے بچے کے تعلق سے فکر مند ہوتے ہیں کہ اس کی صحت کا مسئلہ خراب نہ ہو جائے، تعلیم کے تعلق سے وہ محتاط ہوتے ہیں کہ اس کا فیوچر خراب نہ ہو جائے، بہترین سے بہترین مدرسے میں اسے، اسکول میں اسے، مانٹیسری کے اسکول میں اسے، پرائیویٹ اسکول میں اسے داخل کیا جائے تاکہ اس کا فیوچر برائٹ ہو، مستقبل اس کا روشن ہو، آگے چل کر کے وہ جج بنے، ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، پروفیسر بنے، صدر شعبہ بنے، سائنٹسٹ بنے، سیاستداں بنے، تاجر بنے، نیتا بنے. لیکن میرے بھائیوں اور دوستو، کتنے افراد آپ کو ایسے ملیں گے جو اپنی مشغول زندگی میں سے کچھ ٹائم، کچھ وقت بچا کر کے اپنے نونہالوں کے ساتھ اس لیے بیٹھتے ہیں تاکہ اسے بتا سکیں کہ بیٹے تم مسلمان ہو، تم یہاں اس دنیا میں کس لیے پیدا کیے گئے ہو، بپا کیے گئے ہو.
तुम्हें लौट कर कहाँ जाना है, ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, उसके अरकान क्या हैं, ताकि वो सही ढंग से एक मुसलमान बन सके। मौजू की इसी अहमियत के पेश नज़र आज के दिन गुफ्तगू के लिए इस मौजू का इंतखाब किया गया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ इस मकतब के मुदीर का, मकतब के ज़िम्मेदारों का, मकतब के जुमला दुआत बिलखसूस हमारे मुखलिस साथी सेंटर के मशहूर उर्दू के दाई शेख मोहम्मद नसीम मोहम्मदी हफ़िज़हुल्लाह का और आप सामेईन का, बुज़ुर्गों का, जवानों का, ख़वातीन का, माँ और बहनों का, बेटियों का, हर उस शख्स का जो इस प्रोग्राम में शरीक हो करके इस प्रोग्राम को किसी ना किसी तरीके से कामयाब होने में अदना से भी जिसकी कोशिश है, मैं उन तमाम लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ। मेरे भाई और दोस्तों, इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद आइए हम असल मौजू की तरफ पलटते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि मौजू, जैसा कि आपने सुना, तरबियत औलाद, तरबियत का माना और मफहूम क्या है। तरबियत ये अरबी ज़बान का कसीरुल इस्तेमाल, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है। रब्बा युरब्बी तरबिया से ये माखूज़ है। उर्दू ज़बान में बतौर इसमें मस्दर इस्तेमाल होता है। माना है परवरिश करना, पालना, महज़ब बनाना। इस्तियारे के तौर पर इसी से लफ्ज़ रब है और माना भी उसका यही है, परवरिश करने वाला और पालने वाला। क़ुरान में, हदीस में ये लफ्ज़ इस माने में और मुख्तलिफ मानों में बकसरत इस्तेमाल हुआ है, जिसकी तफसील का यहाँ मौका नहीं है। तरबियत का इस्तिलाही मफहूम क्या है? उलमाए इस्लाम ने, जो तरबियत के दानिशवरान हैं, उन्होंने तरबियत के मफहूम को बयान करने के लिए तरबियत की मुख्तलिफ तारीफ़ें की हैं। लेकिन आप जानते हैं कि तरबियत का अमल मुख्तलिफ है, मुख्तलिफ चीज़ों के एतबार से। कोई ऐसा कायदा नहीं है जिसको सब पर फिट किया जा सके। हर चीज़ की तरबियत के लिए अलग उसूल और जवाबित हैं। इसीलिए तमाम तारीफ़ों को अगर आप गौर करेंगे तो कोई ऐसी तारीफ नहीं मिलेगी जो जामे और माने हो। वजह साफ़ है, मैंने आपको बताया कि एक बच्चे की तरबियत अलग बुनियादों पर होगी, एक फ़ौज की तरबियत अलग बुनियादों पर होगी, और किसी और चीज़ की तरबियत के उसूल और ज़वाबित क्या होंगे, अलग होंगे, और कोई एक ज़ाबता 100% किसी एक पर फिट नहीं किया जा सकता। आज की गुफ्तगू चूँकि नौनहालान इस्लाम, छोटे मासूम बच्चों की तरबियत के ताल्लुक़ से है, तरबियत औलाद के ताल्लुक़ से है, इसलिए आइए हम कोई ऐसी तारीफ़ जानने की कोशिश करते हैं जो आज के गुफ्तगू से मुताल्लिक हो, गोया इस्लामी मफहूम में, शरई मफहूम में। तरबियत औलाद का मफहूम अगर बयान किया जाए तो आप कह सकते हैं कि उस्ताज, वालदेन, गार्जियन ज़िम्मेदारान अपने बच्चों की जहां परवरिश, सेहत और उसकी नशो नोमा के ताल्लुक़ से फ़िक्रमंद होते हैं, सेहत, ग़िज़ा और दीगर चीज़ों के ताल्लुक़ से, वहीं ज़िम्मेदारों की ये ज़िम्मेदारी है कि बच्चे की जिस्मानी साख्त, ज़हनी साख्त और उसके प्रोग्रेस को देखते हुए दर्जा बदर्जा उसके अंदर नमू पैदा करने की कोशिश की जाए, उसको संवारने की कोशिश की जाए, उसको निखारने की कोशिश की जाए, यहाँ तक कि वो एक कामिल इंसान बन सके। यही तरबियत का मफहूम है और यही तरबियत का क्या है, खुलासा है। मेरे भाई और दोस्तों, सवाल ये है कि हम आज की गुफ्तगू किसकी तरबियत के ताल्लुक से बात कर रहे हैं, किसकी तरबियत के ताल्लुक से है, औलाद की। तो ये भी मैं हमारे लिए जान लेना बहुत ही ज़रूरी होगा और मुनासिब होगा कि नौनहालाने कौम जिनकी हम तरबियत के ताल्लुक से आज हम बैठे हैं, इकट्ठा हुए हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि नौनहालाने कौम की समाज और माशरे में इस्लाम के रूस में उनकी शरई हैसियत क्या है। दीन इस्लाम नौनिहालों को क्या मुकाम और क्या मर्तबा देता है? मेरे भाई और दोस्तों, ये हम और आप सब जानते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत इंसान को बेपाया इनाम और इकराम से नवाजा है।
अल्लाह की नेमतें मुख्तलिफ हैं, लेकिन औलाद की नेमत बहुत बड़ी नेमत है। इतनी बड़ी नेमत है, इसका अंदाज़ा आपको उस शख्स से होगा जिसने लाखों दुआएं की हैं, दवाएं की हैं, लेकिन गोद सूनी नहीं हुई, हरी नहीं हो पाई। आप उससे पूछिए कि औलाद की नेमत क्या होती है। बिला शुभा जिस घर में मासूम बच्चों की उछल कूद होती है, ज़िंदगी की हकीकी खुशी वहाँ क्या होती है? जवान होती है। ज़िंदगी की हकीकी रूहानी खुशी वहाँ पर क्या होती है? जवान होती है। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, औलाद ये बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन याद रखें कि औलाद जहाँ नेमत है, दीन इस्लाम ने उसे अमानत भी करार दिया है। ये बहुत बड़ी अमानत है। जिस शख्स को अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है, उसकी ज़िम्मेदारी है कि उस नेमत की सही कदर करे, उसकी सही तरबियत करे, ताकि वो बच्चा आगे चल करके समाज के लिए, मुआशरे के लिए, ख़ुद अपने घर ख़ानदान के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने माँ बाप के लिए नफ़ा बख्श बन सके, मुफीद बन सके। हमारे समाज की सच्चाई ये है कि जहाँ पर कुछ लोग इस नाते रो रहे हैं कि वो औलाद की नेमत से महरूम हैं, वहीं आपको बहुत सारे नहीं 90% से ज़्यादा मिलेंगे जो औलाद पा करके बुढ़ापे में शिकवा और शिकायत के अंबार लगाए बैठे हैं। अगर किसी मस्जिद में हुकूक औलाद के मुतालिक तकरीर कर दी जाए तो बहुत खुश होते हैं, लेकिन उनसे पूछो कि इस बुढ़ापे में आखिर आप बुढ़ा हुकूमतों के बनाए हुए घरों में आप जाने पर मजबूर क्यों हो गए? आपकी ज़िम्मेदारी अपने बच्चों के ताल्लुक से क्या थी? तो आपको बात समझ में आएगी। अफसोस है कि हमारे समाज का कि जिनके पास औलाद है वो अपने औलाद की सही तरबियत नहीं करते। अगर उन्हीं औलाद के ताल्लुक से उनको लाख आ करके कोई शख्स ये बताए कि आपका बच्चा गलत सोहबत में बैठ रहा है, आपका बच्चा ऐसे लोगों के साथ बैठ रहा है जो गलत चीज़ें सोशल मीडिया पर बैठ करके देखते हैं, आपका बच्चा गलत लोगों के साथ गलत चीज़ों में मुब्तला है, तो आपको यही माँ बाप मिलते हैं और कहते हैं अभी बच्चा है, अभी जाने दीजिए, अभी उसकी उम्र क्या है, अभी तो खेलने का वक्त है। और वही औलाद ऐसे हैं जो आगे चल करके अपने माँ बाप के लिए परेशानियों का क्या हो जाते हैं? सबब बन जाते हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, हमारे मुआशरे की ये सच्चाई है। आप जानते हैं कि आज के बच्चे ही कल के इमाम बनेंगे, यही बच्चे कल मुआशरे का हिस्सा बनेंगे, इन्हीं में से कुछ डॉक्टर बनेंगे, इसी में से कुछ मुफ्ती बनेंगे, इसी में से कुछ साइंटिस्ट बनेंगे, इन्हीं से मुआशरा बनेगा। आप जैसी तरबियत करोगे, कल का समाज उन्हीं लोगों के मुताबिक, उन्हीं की सोच के मुताबिक कल का समाज बनेगा। गोया आप के लिए औलाद जहाँ नेमत है वहाँ एक अमानत है। आप जहाँ ज़िम्मेदार हो अल्लाह के सामने जवाबदेही के, उसी तरह आप जवाबदेह हो अपने मुआशरे के सामने भी। अगर आपकी औलाद गलत होती है, समाज के लिए नासूर हो जाती है, समाज के लिए कैंसर बनती है, समाज के लिए परेशानी का बाइस होती है, तो आप बहैसियत बाप, बहैसियत गार्जियन, आप मुआशरे के सामने भी ज़िम्मेदार बनते हैं कि आपकी ज़िम्मेदारी बनती है। मेरे भाई और दोस्तों, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक़ से एक मंसूब असर बयान किया जाता है, एक वाक़या बयान किया जाता है। इमाम ग़ज़ाली रहमहुल्लाह ने उस वाक़े को नक़ल किया है कि एक बाप आकर के अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अपने बेटे की शिकायत करता है कि ये बेटा मेरा गुस्ताख है, अपनी कमाई का कोई हिस्सा मुझे नहीं देता है, मेरे साथ ये बदसलूकी करता है, बदज़ुबानी करता है, फ़लानी, ये सारी शिकायतें एक बाप ने आकर के अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किया। हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने बच्चे को हाज़िर किया और उनकी करखदार आवाज़ बच्चे को उन्होंने डांटने की कोशिश की। बच्चे ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आपका हुक्म सराखों पर, लेकिन आप मेरी भी बात सुन लीजिए, ये मेरे अब्बा हुजूर हैं, लेकिन इनकी ज़िम्मेदारी क्या थी? मेरी माँ अफरंजी थी, वो ग़ुलाम थी, इन्होंने उससे शादी की और जब मैं पैदा हुआ तो शक्ल व सूरत का खूबसूरत नहीं था, काला था। मेरे बाप थे, इन्होंने मेरा नाम जोल रखा, जोल यानी गुबड़ैला, जो पैखाने से जो कीड़ा निकलता है। अब जब मैं ज़माने के हवाले हो करके किसी तरीके से इधर उधर भटक करके गलियों में मैं इस उम्र को पहुंचा हूं,
कुछ कमाने लगा हूँ तो ये आ करके हमारे सामने खड़े हैं कि मैं अब्बा हूँ और तुम्हारी कमाई का मैं हकदार हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तकलीफ़ हुई, आपने डांटा बाप को कि एक बाप की जिम्मेदारी है। मेरे भाइयों और दोस्तों, सुनन बैहक़ी की रिवायत है कि अल्लाह तबारक व ताला अगर किसी शख्स को औलाद देवे तो बाप की जिम्मेदारी है कि उसकी हुस्न तरबियत करे, बाप की जिम्मेदारी है कि उसका नाम सही रखे। जो लोग अपने बच्चों को बचपन में गलत नामों के साथ पुकारते हैं, सख्ती और कसावत के साथ पेश आते हैं, बिलाशुबा वही बच्चा उसी किस्म की तहजीब को अपने अंदर पालता है, और जब वो जवान होता है तो ख़ुद अपने बाप के साथ उसी ज़बान दराजी के साथ, उसी कसावत के साथ, उसी सख्ती के साथ अपने बाप के साथ क्या होता है, वो पेश आता है। तो बाद में बाप शिकायत करता है कि हमारा बच्चा हमारे काम नहीं आता, ये हमारा अदब नहीं करता। सवाल ये है कि आपने उसे अदब कहाँ सिखाया। मुसनद हाकिम की रवायत है, हाकिम की रवायत है, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को अल्लाह तबारक व ताला औलाद दे तो उसके साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आए, उसका सही नाम रखे, उसके सही तरबियत करे। इसलिए कि एक बाप होने की हैसियत से ये एक शख्स की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे के ताल्लुक से वो कुशादा सीना रखे। जो लोग अपने बच्चों को छोटी छोटी बातों पर तनकीद करते हैं, तुम नाकारे हो, तुम किसी काम के नहीं हो, और तुम ऐसे हो, तुम फला काम नहीं कर सकते, बिला शुभा मेरे भाइयों और दोस्तों, किताब व सुन्नत के सरीह नुसूस के ये बातें ख़िलाफ़ हैं। हमेशा एक बाप को अपने बेटे के लिए वो बनना चाहिए, हाथ बनना चाहिए, अपने बेटे के लिए हिम्मत बढ़ाने का ज़रिया बनना चाहिए। कभी भी अपने बेटे की हिम्मत तोड़ने के ताल्लुक से इस किस्म का कोई भी जुमला तरबियत के एतबार से बिल्कुल ही गलत है मेरे भाइयों और दोस्तों, और बिल्कुल ही नुकसानदेह। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा फअबवाहु युहव्विदानिहि औ युनस्सरानिहि औ युमज्जसानिहि औ युमज्जसानिहि। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर बच्चा फितरत के मुताबिक सादा कोरा कागज़ के मुताबिक पैदा होता है। माँ बाप हैं जो सादे कोरे कागज़ पर जो चीज़ें लिखते हैं वही बच्चा वो सीखता है। बचपन में बच्चा अपनी माँ का नक्काल होता है, अपने बाप के आदात व अतवार को पहचानता है, समझता है, और उसके मुताबिक अपनी अमली ज़िंदगी को रोल मॉडल होते हैं वो, उसको ढालने की कोशिश करता है। आप ज़रा बताएं उस बाप को जो खुद सिगरेट पीता है और अपने बच्चे को पैसा देता है कि दौड़ करके दुकान से तुम सिगरेट ले आओ, और बाद में जवान होने के बाद बच्चे से उम्मीद लगाता है कि मेरा बच्चा सिगरेट ना पिए। मेरे भाई और दोस्तों, ये कहाँ के इंसाफ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यहूदी बना देना, नसरानी बना देना, मजूसी बना देना, ये बाप के माशरे की और उसके घर की तरबियत की देन होती है, वरना फितरत के मुताबिक बच्चा तौहीद के मुताबिक पैदा होता है, तौहीद पर होता है। अगर उसे छोड़ दिया जाए तो अल्लाह की वहदानियत पर वो क्या होगा, कायम होगा। ये बाप की जिम्मेदारी है मेरे भाइयों कि अपने बच्चे के तई क्या हो, वो हसास हो। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि हर शख्स से इन्नल्लाह साइलुन कुल्ल राइन अमस्तराहु अहफिज़ा ज़ालिका अम ज़िया। हर शख्स से जिसको अल्लाह ने औलाद की नेमत दी है, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला उससे पूछेगा, जिसकी वो निगरानी कफारत कर रहा है, जो उसकी रईयत में है, उसकी तरबियत में है, कि तुमने सही ढंग से उसकी तरबियत की थी या नहीं। यहाँ तक कि हदीस में आता है कि आदमी से अपने घर के ताल्लुक से पूछा जाएगा, आप टीचर हैं, आप उस्ताद हैं, आप क्लास में सही ढंग से नहीं पढ़ाते ताकि आप ट्यूशन में कामयाब रहें, आप बच्चों के तालीम से उनके भविष्य से खेलते हैं, उनके मुस्तकबिल से खेलते हैं, क़यामत के दिन आप ज़िम्मेदार हैं, आप गार्जियन हैं, आप माँ बाप हैं, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है आप उस ताल्लुक़ से क्या हों, हरीस हों। मेरे भाइयों और दोस्तों, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, माकल इब्न यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हदीस के रावी हैं, सहीहैन की रिवायत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि मन यस्तरईहिल्लाहु रईयतन वलम फलम यहुत्तुहा बिनसीहा, कि जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने औलाद दी, जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने जिसकी तरबियत में चंद लोगों को डाला और वो सही नसीहत करके उनको कामिल इंसान बनाने की कोशिश नहीं किया, ऐसे इंसान के बारे में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं, लम यजिद रायहतल जन्ना, ऐसा इंसान जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा।
तो मेरे भाई और दोस्तों, मैंने आपसे कहा कि औलाद ये अमानत है, औलाद ये नेमत ज़रूर है, लेकिन उसके साथ साथ ये अमानत है। जी हाँ, यही औलाद अगर सुधर जाए तो सबसे पहला फ़ायदा इसको खुद माँ बाप को होता है, उनके ख़ानदान को होता है, समाज को होता है, और यही नहीं आखरत में भी आप फ़ायदे से माला माल हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि एक शख्स का दर्जा मुकाम जन्नत के अंदर बुलंद हो जाएगा। बंदा कहेगा कि मौला ये कहाँ से मेरे पोस्ट में, मेरे मर्तबे में, मेरे दर्जे में जन्नत में बुलंदी कहाँ से आ गई? तो अल्लाह ताला फरमाएगा बेदुआए वलद कस्सालेह, तुम्हारे नेक लड़के की दुआ के बदौलत तुम्हारा मुकाम जन्नत में क्या हो गया है, बुलंद हो गया है। तो अगर आपने बच्चे की सही तरबियत की तो आपको दुनिया में तो नेक नामी मिलेगी ही, ख़ानदान की इज्जत और शोहरत होगी, बुढ़ापे का लाठी बनेगा, खेदा रसीदा चमन का शगुफ्ता फूल बनेगा, सब कुछ बनेगा। आखिरत में भी आपके दर्जात क्या होंगे, बुलंद होंगे। लेकिन मेरे भाइयों और दोस्तों, अगर आपने बच्चे के तई अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की, आपने उसको ज़माने के हवाले से पर छोड़ दिया, ज़माने के मौसम के मुताबिक वो भटकता रहा, गलत सोहबत में वो गया और वहाँ ख़राब हो गया, शराब पीने लगा, गलत अखलाक और किरदार का हो गया, उसकी तरबियत ख़राब हो गई, वो माशरे के लिए नासूर बन गया, कैसर बन गया, तो यकीन माने ये ज़िम्मेदारी भी आपकी बनती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुवल लकुम फहज़रूहुम, कहे लोगों जो ईमान लाए हो, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारे बच्चे, ये तुम्हारे लिए दुश्मन हैं, तुम्हारे लिए दुश्मन ये तुम्हारी बीवी और तुम्हारे बच्चे कब हो जाएंगे, जब उनकी सही तरबियत ना की जाए, उनको सही रुख पर ना डाला जाए, तो यही मुआशरे के लिए फसाद का बाइस बन जाएंगे और आपके लिए भी नुकसान का बाइस बन जाएंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर एक और जगह इरशाद फरमाता इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए क्या है, फितना है। मेरे भाइयों, औलाद बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन उसको सलीके से बरता जाए। कितनी बड़ी नेमत है, आप कुरान मजीद का मुताला कीजिए, बड़े बड़े अंबिया औलाद की दुआ करते हुए नज़र आते हैं, लेकिन किस औलाद की, सालेह औलाद की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुढ़ापे के उम्र को पहुंच गए हैं, अल्लाह से दुआ कर रहे हैं रब्बे हबली मिनस सालेहीन, कि ऐ अल्लाह तू मुझे सालेह औलाद की नेमत दे दे, जो आगे चल करके ख़ानदान को तो वारिस बने ही, आगे चल करके मसनद नबूवत का भी वो क्या बन जाए, वारिस बन जाए। सूरह मरियम की शुरुआत हो रही है काफ हा या ऐन स्वाद ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदान खफिया قال رب اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك رب شقيا। आप ज़रा देखें अंदाज़े बयान कुरान मजीद का, कि ज़करिया अलैहिस्सलाम बुढ़ापे की मंजिल को पहुँच चुके हैं, हड्डियाँ चटक चुकी हैं, खुद अल्लाह से कह रहे हैं कि अल्लाह उम्र के जिस मरहले में हूँ वहाँ बच्चा पैदा होने का तसव्वुर कैसे, लेकिन तेरी रहमत से नाउम्मीद नहीं हूँ, लेकिन दुआ कर रहे हैं फहबली मिल्लत उनका वलिया यरिसुनी व यरिसु मिन आले याकूब वजअलहु रब्बी रज़िया, कि ऐ अल्लाह अगर तू चाहे तो इस बुढ़ापे की हड्डियों में भी कुव्वत दे देगा और खजा रसीदा चमन में बुढ़ापे की लाठी दे देगा और आगे चल करके जो मेरे ख़ानदान का तो वारिस होगा ही, वो मसनद नबूवत का भी क्या बन सकता है, वारिस बन सकता है। अम्बिया ही नहीं, कुरान मजीद आप पढ़िए, सूरह फुरकान की आयात पर गौर कीजिए, अल्लाह के नेक और सालेह बंदे भी अल्लाह से नेक और साले औलाद की दुआएं करते हुए नज़र आते हैं। वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना हब लना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रियातना क़ुर्रता अयुन वजालना लिल्मुत्तक़ीना इमामा, कि ऐ अल्लाह हमारे बच्चों को, हमारी औलाद नस्लों को, आगे पढ़ पोतों को, पोतियों को, इनको हमारे लिए हमारे आँखों की क्या बना दे, ठंडक बना दे। तो मेरे भाई और दोस्तों, औलाद ये आँखों की ठंडक तो बनेगी ही दुनिया में, और क़यामत के दिन आपके लिए रफ़े दर्जात का सबब बने। कौन इंसान चाहता है कि वो दुनिया से उसका नाम मिट जाए, और कौन इंसान ये नहीं चाहता है कि दुनिया में उसका नाम ज़िंदा रहे। और नाम ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरत है कि आपकी औलाद आपके नाम को, आपके मरने के बाद भी आपके नाम को क्या करें, रोशन करें। और ये उसी सूरत मेरे भाई और दोस्तों मुमकिन है जब आप औलाद की अपने क्या करेंगे, सही तरबियत करेंगे। क़ुरान मजीद की आयात सुन करके, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को सुन करके जज्बा पैदा होना सहाबे कराम के अंदर भी था। अल्लाह ने उन्हें मुखातब किया था या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अपने आप को
और अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचाओ। अल्लाहु अकबर, क्या सहाबे कराम अपनी औलाद को जहन्नम में ढकेल देना चाहते थे? नहीं। मफहूम आयत का वाज़ेह है कि ऐसी तालीम दो उन्हें, ऐसी तरबियत दो उन्हें कि आगे चल करके ये आज खुद जहन्नम की आग से क्या हो जाएं, बच जाएं। अगर आपने तालीम उनकी सही ढंग से नहीं की, उनकी तरबियत सही ढंग से नहीं की, तो यही बदअखलाकी के शिकार हो जाएंगे, गुनाहों के शिकार हो जाएंगे, इंसान नुमा भेड़िए बन जाएंगे, मासियत नाफरमानी अल्लाह की क्राइम और जराइम तशद्दुद और ना मालूम क्या क्या फितने इनके दिलो दिमाग में पैदा हो जाएंगे, और फिर तुम्हारे लिए दुनिया में बर्बादी का सबब और आखिरत में भी तुम्हारे लिए नुकसान का क्या बन जाएंगे, सबब बन जाएंगे। तुम्हारा नाम, तुम्हारे ख़ानदान का नाम तो दो मिनट में बर्बाद ही हो जाएगा, तुम्हारा मामला आखिरत का भी क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो मेरे भाई और दोस्तों, बहुत सारे नसूस हैं कुरानी और बहुत सारी आयात हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हैं, जिससे पता चलता है कि अल्लाह ने अगर औलाद की नेमत दी है तो हमें उस ताल्लुक़ से अपनी ज़िम्मेदारियों को क्या करना चाहिए, निभाना चाहिए। सवाल ये है कि जज्बा पैदा होना एक अच्छी चीज़ है, लेकिन सवाल यहाँ ये है कि हम औलाद की तरबियत कैसे करें। आपके ज़हनों दिमाग में ये सवाल उठ रहा होगा, लेकिन मैं इससे पहले एक नुक्ते की तरफ इशारा करना चाहता हूँ। वो नुक्ता ये है कि औलाद की तरबियत हम कैसे करें, उससे पहले ये नुक्ता है कि औलाद की तरबियत हम कब से करें। हमारे सामने डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, मास्टर डिग्रियां रखे हुए हैं माशाल्लाह, दुनियावी तालीम में हमसे कहीं ज़्यादा होशियार और चालाक उनके तजर्बात हैं, सामने हैं, मौजूद हैं हमारे लोग। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई शख्स सही ढंग का डॉक्टर नहीं है, मरीज़ के इलाज के लिए बैठ जाए, तो क्या करेगा, कब्रिस्तान आबाद करेगा या कॉलोनी? कब्रिस्तान आबाद होगा। अगर कोई शख्स बंदूक चलाना सही ढंग से नहीं जानता है, कलाशंकोफ उठा ले वे, तो वो उसका निशाना सही पर जाएगा या ख़ुद को नुकसान पहुंचा डालेगा? खुद को नुकसान पहुंचाएगा। मेरे भाई और दोस्तों, अफसोस की बात है, तरबियत औलाद का मसला हम लोग समझते हैं कि बहुत आसान सा मसला है, जबकि औलाद की तरबियत का मसला इंतहाई नाजुक है, इंतहाई अहम है। हर माँ बाप की के पास ये कुव्वत और सलाहियत नहीं होती है। हमें जानना चाहिए कि औलाद की तरबियत हम कैसे करें, और ये भी जानना चाहिए कि औलाद की तरबियत हम कब से शुरू करें। इस पहले नुक्ते को आइए हम समझ लें। तरबियत के जो उलमा हैं, दानिशवरान हैं, जब उनकी तहरीरों को मैं पढ़ रहा था इस मौजू के ताल्लुक से कि हमें बोलना है, तो हमने देखा कि किसी ने कहा औलाद की तरबियत शुरू होती है तीसरे साल से। उन्होंने तालीम को मद्देनज़र रख करके ये बात गालिबन कही है कि बच्चा तीसरे साल में इस उम्र को हो जाता है जहां उसे उसकी तालीम की शुरुआत की जा सके। लेकिन बास तरबियत के दानिशरों ने लिखा है कि बच्चे की तरबियत की शुरुआत उसी वक्त से शुरू हो जाती है जब माँ के रहम में नुतफा करार पाता है। मेडिकल सामने है, आप जाकर के पढ़िए, बताते हैं कि सेब खाइए तो बच्चा खूबसूरत पैदा होगा, फला काम कीजिए, माँ अगर जो है टेंशन में रहेगी तो बच्चे की विलादत के बाद उसकी सेहत पर उसके असरात क्या होंगे, नुमाया होंगे। मेरे भाई और दोस्त, जब आपकी ग़िज़ा का असर आपके बच्चे पर होगा, तो आपके रिहाइश और बूदोबास, आपके तकवा और तहारत, आपके गुनाह या आपके आमाल का असर आपके बच्चे पर नहीं होगा। हमल से माँ है, अगर उन हालात में वो किन हालात से गुजरती है, टेंशन में रहती है, मुत्तकिया है, अल्लाह का खौफ उसके दिलों में जागुजी है, या वो बैठ कर के सीरियल के नाम पर रात की तारीकियों में ना मालूम किन किन गुनाहों में डूबी रहती है, उसका असर होना उसकी ज़िंदगी पर, बच्चे की ज़िंदगी पर उसका असर ज़ाहिर होना यकीनी है या नहीं है? बिला शुबा यकीनी है। मेरे भाई और दोस्तों, मैं एक कदम आगे बढ़ करके एक बात और कहना चाहता हूँ कि इस्लामी नुक्ते निगाह से जब इस मसले को मैंने ढूंढने की कोशिश की कि बच्चे की तरबियत कब से की जाए, तो एक बुज़ुर्ग का हमें वाकया मिला कि उनके शागिर्द ने आकर के उनसे पूछा कि हम अपने बच्चे की तरबियत कब से शुरू करें, तो उन्होंने कहा कि थे कहाँ तीन दिन से, कहा बच्चा पैदा हुआ था उसमें मशगूल था, कहा गलती की, देरी की, कहा बच्चा अभी बहुत छोटा, क्या देरी हो गई, कहा सबसे पहली तरबियत तो यही है कि जैसे वो रोना शुरू करे माँ उसको अपना दूध ना दे दे, वरना बड़ा होने के बाद वो पार्लियामेंट हाउस में भी बैठेगा, उसके खिलाफ प्रेशर बनेगा, तो वहाँ भी बैठ करके रो करके अपने मसले को हल कराने की क्या करेगा, कोशिश करेगा। मेरे भाई और दोस्तों, आइए किताब व सुन्नत के नसूस की रोशनी में हम इस मसले को जानना चाहते हैं कि हम तरबियत का आगाज़ हम कब से करें। दीन इस्लाम इस मामले में बहुत बारीकी से काम लेता है।
अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को जब इस बारे में पढ़ते हैं तो पता ये चलता है कि तरबियत का माहौल, तरबियत की शुरुआत उस वक्त से नहीं जब नुतफा करार पाता, बल्कि तरबियत की शुरुआत उस वक्त से होती है जब आप अपने ख़ानदान के लिए बहू ढूंढते हैं। एक लड़का अपने लिए शरीक हयात ढूंढता है, आपने अगर उस वक्त शरीक हयात ढूंढने के वक्त आम तौर से जो हमारे सामने बातें होती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुन कहिल मरातुल अरबईन, चार चीज़ों की को मद्देनज़र रख कर के लोग शादियों में रिश्ता ढूंढते हैं, उसकी खूबसूरती ब्यूटी देखी जाती है कि कितनी खूबसूरत है लड़की, खूबसूरत है या नहीं वो ध्यान बाद में हो जाता है, ये देखा जाता है कितना मालदार है, आएगा एटीएम आएगा जहाँ से बटन दबाने के बाद आसानी से जितना चाहेंगे निकाल लेंगे, कितना मिलेगा खामोशी के साथ, जहेज के नाम पर नहीं वैसे ताउन के नाम पर, अपनी बेटी को हमने दिया है उसके नाम पर। वहीं ये भी देखा जाता है कि इस ख़ानदान की है, लेकिन मेरे भाई और दोस्तों मज़हबे इस्लाम किस चीज़ को मद्देनज़र रखता है और किस चीज़ पर उभरता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फर्ज पर बेजातिद्दीन, सीरत देखो, आ कर के तुम्हारे ख़ानदान का वारिस जनेगी, वो कौमों की माँ है, उसके इर्द गिर्द एक तारीख चलेगी, तुम्हारे घर का वारिस कौन औरत जनने वाली है, तुम्हें शादी से पहले इस मसले को गौर से देखना है, रिसेप्शनिस्ट लाओगे, बेपर्दा वो खुद रहेगी और बच्ची पैदा होगी, आप तवक्को उससे रखो कि वो तुम्हारी बेटी को कहेगी बेटा इस्लाम ने पर्दे की तालीम दी है तो बेसूद है, आप शादी करके लाओगे मॉडल और दुनिया में क्या क्या चीज़ें पैदा हैं और जानते हैं आप, अगर उस मेयार की होगी और आप सोचोगे कि आपके लिए ख़ानदान का वारिस जनेगी और वो भी एक दीनदार शरीफ, तो मेरे भाई ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई बबूल का दरख्त लगाए और उस दरख्त से आम खाने की उम्मीद लगा करके बैठे। मौजू बड़ा लंबा है और यहाँ बात बड़ी लंबी की जा सकती है, लेकिन कहीं वक्त गुजर ना जाए जो और बातें हैं रह जाएं, इसलिए मैं आपको बात को मुख्तसर करते हुए एक बात कहना चाहता हूँ कि माँ अगर फातिमा जैसी होगी तो बेटा हसन व हुसैन पैदा होने की उम्मीद है। सफहात तारीख में एक नहीं सैकड़ों मिसालें मिलेंगी, इस मौजू पर कई तकरीरें की जा सकती है मेरे भाइयों, मिसालें दे करके आप ये जान लें कि आप तरबियत की शुरुआत कब से करेंगे, जिस वक्त आप अपने लिए शरीक हयात ढूंढ रहे हैं, ताकि आपके घर में आने वाली जो खातून हो बहू बन करके आए वो शरीक हयात हो, आपके लिए टेंशन का बाइस ना हो, आपके ख़ानदान के लिए वारिस और आपके बेटे की माँ बनने वाली हो। पहला मरहला जब हल हो जाए, पहले मरहले में जब आपको कामयाबी मिल गई तो सारा मसला ख़त्म नहीं हो गया। अब यहाँ से बात आती है कि जब नुतफा करार पा जाए तो वहाँ भी आपको मुहतात रहना है, कुरान की तलावत वो करेगी उन दिनों में, अल्लाह का जिक्र करेगी उन दिनों में, तकवा तहारत और सदकात व खैरात करेगी उन दिनों में, तहज्जुद पढ़ेगी उन दिनों में, शौहर की वफा शियारी सीखेगी उन दिनों में, तो बच्चा पैदा होगा या बच्ची पैदा होगी उसके माँ के असरात उसके बदन में उसके खून में ऑटोमेटिक पाए जाएंगे या नहीं पाए जाएंगे, पाए जाएंगे। मेरे भाई और दोस्तों ये पहला मरहला है कि आप कहाँ से शुरुआत करेंगे तरबियत की। अब मरहला आता है कि हम तरबियत की शुरुआत कैसे करें, किन चीज़ों से करें, किन चीज़ों को फौकियत दें, पहले किसको करें, दूसरे नंबर पर किसको करें, और एक आलिम होने के नाहिए से चूँकि तरबियत औलाद इस्लामी डगर पर हम बैठे हैं यहाँ सुनने के लिए, इस नाहिए से हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए हम ये कहना चाहेंगे कि औलाद की तरबियत में सबसे पहली बुनियादी चीज़ शरई नुक्ते निगाह से अगर आप देखेंगे तो वो ये है कि हम अपने बच्चे को सबसे पहले अकीदे की तरबियत करेंगे। अब आप कहोगे बच्चा पैदा हो रहा अकीदे की तरबियत कैसे? जी हाँ, बच्चा पैदा हो तो उसके कान में अजान दी जाए ताकि इस धरती पर कदम रखने के बाद उसने जिस आवाज़ को सुना उसके पर्दे ने, कान के पर्दे ने, वो अल्लाह की अजमत, अल्लाह की किबरियाई, अल्लाह अकबर। जब बच्चा दर्जा बदर्जा बड़ा होने लगे, उसकी तोतली जुबान चलने लगे, तो माँ उससे ये ना कहे कि अब्बा, बल्कि कहलवाओ उससे अल्लाह, उससे अल्लाह कहलवाओ। बच्चा जब और बड़ा होने लगे तो उससे कलमा कहलवाओ,
बच्चा जब और बड़ा होने लगे, तरतीबवार दर्जा बदरजा मराहिल बरमा मराहिल, तो ला इलाहा इल्लल्लाह के माने और मतलब और मकसूद को उसे समझाओ, अकीदा क्या चीज़ है उसका मफहूम बताओ, और उसी गुफ्तगू में सारी बातें उसके सामने धीरे धीरे माँ उसको तोतली ज़बान में समझाने की क्या करें, कोशिश करें। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इफ्ततिहू बेअलासिबियानकुम बेकलिमति ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अपने बच्चों की तरबियत की शुरुआत कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के तलकीन के ज़रिया, तालीम के ज़रिया करो, अकीदे का मजबूत दर्स ऐसा ठोस दे दो उसे कि फिर ज़माने का सितम तूफ़ान आधियाँ, ये फेसबुक की आधियाँ, ये व्हाट्सएप की आधियाँ, ये ज़माने के तरक्की के नाम पर सब्ज़ बाग दिखा करके हमारे अकीदों पर हमला करने वाली जो तूफ़ान हैं, वायरस हैं, ये सारे वायरस उसके अकीदे पर कोई ज़र्ब आँच ना लगा सकें, ऐसी तरबियत पहले हमें उसको अकीदे की देनी चाहिए। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने बच्चे को अकीदे की तालीम के साथ साथ ये तावीज़ से, गंडे से, पलीते से, धागे से, इन तमाम चीज़ों से उसे महफूज रखें शिरकियात से, ताकि उसका अकीदा कमज़ोर ना होने पाए, वो कहीं तवहुमात और खुराफात के दलदल में ना चला जाए। आप कुरान मजीद का मुताला कीजिए, अम्बिया की तारीख देखिए, अपने औलाद के तई कि मेरा बच्चा शिरक ना कर बैठे, शिरक के गुनाह में ना मुबतला हो जाए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम नबी हैं, वजनुबनी वबनी या नाबुदल असनाम, कि अल्लाह हमें और हमारी औलाद को, नस्लों को बुतों की परस्तिश से महफूज रख। ये पेशानी जो रब कदीर के सामने झुकने की है, कहीं बुतों के सामने, मज़ारों के सामने, दरगाहों के सामने, कब्रों के सामने हाजत रवाई ले करके, मुश्किल कुशाई ले करके ना पहुँच जाए और इनका अकीदा कहीं ख़राब ना हो जाए। लुक्मान अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को नसीहत कर रहे हैं, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्क लज़ुल्म नज़ीम। तो मेरे भाई और दोस्तों, बच्चे की तरबियत की शुरुआत हमें अकीदे की तालीम से, तोतली ज़बान है उसी वक्त से शुरू कर देनी चाहिए। हाँ, माँ बाप आपको चाहिए कि अपने बच्चे की सेहत, अपने बच्चे की उम्र और अपने बच्चे की समझ को मद्देनज़र रखते हुए इन तालीमात को दर्जा बदर्जा करें, ताकि उसके ऊपर प्रेशर और उसके ऊपर कोई चीज़ बोझ ना बने। और मैंने आपसे कहा कि अकीदे का बाप बहुत लंबा है, और उनमें दर्जा बदर्जा उस तालीम को जारी रखा जाए और ज़िंदगी के हर मरहले में वो सिलसिला चलता रहे। दूसरा दर्जा क्या है, तरबियत का मरहला दूसरा क्या है, हम जब अकीदे की तालीम के ताल्लुक से मुतमईन हो जाएं अपने बच्चे के ताल्लुक से, तो दूसरा मरहला है मेरे भाई इबादत का। और इबादत में सबसे आला और अरफा दर्जा किसका है, नमाज का। आइए सीरत मुस्तफ़ा देखते हैं, सहाबे कराम की ज़िंदगी का मुताला करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात पर जब निगाह पड़ती है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं, हसनैन मासूम हैं, छोटे बच्चे हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें मस्जिद लाते हैं, ताकि ये हमारे मासूम बच्चे हमारे सजदे को देखें, हमारे रुकू को देखें, हमारे झुकने को, उठने को देखें। ये इसलिए ना मस्जिद लाएं बच्चों को ताकि वो शोर करें, ला करके उनको छोड़ दिया जाए, सफ़ों में दौड़ लगाएं, बल्कि अगर ऐसी कोई गलती की है तो सख्ती के साथ नहीं, प्यार से, कि बेटा हम यहाँ इबादत की जगह है, अल्लाह नाराज़ हो जाएंगे, अल्लाह की अजमत को उसके ज़हनो दिमाग में आप बिठाएं, अगर कोई उसने गलती की है तो उस पर सरजनिश इतनी सख्त कर दी जाए कि दोबारा वो मस्जिद आने से कतराने लगे। नहीं, आप यकीन माने अपने छोटे बच्चे को मस्जिद लाने में आपको जितनी तकलीफ़ होगी, उतनी तकलीफ का आपको अल्लाह तबारक व ताला दिन क़यामत आपको क्या करेगा, अजर देगा। हदीस रसूल का मताला कीजिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अल्लमु सिबियानकुम अस्सलाह इज़ा बलगू अस्सबअ, 7 साल की उम्र बच्चे की हो जाए तो अपने बच्चों की नमाज की तरबियत को नहीं बल्कि नमाज की तालीम देनी है। तरबियत तो शुरू दिन से चलाएँ, जब चलने के लायक हो जाए 3 साल 4 साल की उम्र, लेकिन 7 साल का जब बच्चा हो जाए तो अब प्रेशर होना चाहिए। किस बात का, कि इसे फातिहा याद है या नहीं, इसे तहियात याद है या नहीं, रुकू में पढ़ी जाने वाली दुआ इसे याद है या नहीं, सद्दे में पढ़ी जाने वाली दुआ इसे याद है या नहीं। हुजूर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जब 10 साल का हो जाए फिर भी नमाज से अगर वो कतराता है, तो ऐसी सूरत में बाप को हक है कि हल्की सी सरजनिश थप्पड़ मार सकता है उसको,
उसको पनिशमेंट कर सकता है, उसको उस पर उसकी गलती पर मुआखदा कर सकता है उसको, और उस पर वो डांट पिला सकता है कि तुम नमाज पढ़ने के लिए क्यों नहीं जाते हो। मेरे भाई और दोस्तों, मैंने आपसे कहा इससे पहले के मरहले में बच्चे के साथ सख्ती के साथ पेश आने की शरई तौर से अगर देखें तो आप उसमें कबाहत है, नहीं आना चाहिए। अगर कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाए मार की भी, तो मारे भी तो मिसवाक को करा, हल्की मार मारें, उसके चेहरे को छोड़ दें, गाल पे उसको खींच के ना मारें, ऐसी जगहें ना मारें जहाँ बच्चा परेशान हो जाए, वरना उन चीज़ों से उसे क्या हो जाएगी, नफरत हो जाएगी। 10 साल में आपका बच्चा नमाज का क्या हो जाए, पाबंद, नमाज की दुआएँ सारी उसे क्या हो जाएँ, याद, नमाज के तरीके उसे सारे क्या हो जाएं मालूम। अफसोस की बात है हमारे समाज और मुआशरे का कि मस्जिद के सामने 10 साल का बच्चा नहीं, 12 साल का बच्चा नहीं, 15 साल का बच्चा नमाज के एंड टाइम जब जमात हो रही होती है तो क्रिकेट खेल रहा होता है, गुल्ली डंडा खेल रहा होता है, कोई बागैरत दीनमंद इंसान, दीन पसंद इंसान जब आकर के उसके बाप से कहता है कि भाई भले मानुष इंसान हो आप, आपका बच्चा नमाज ठीक से नहीं पढ़ने देता है, गुल्ली डंडा मारता है, मुसल्लीन को परेशानी होती है, मस्जिद में आ जाता है, हंगामा करता है, बाप कहता है कि अभी उसकी उम्र क्या है, कुल 10-12 साल का है, ये कहकर के उज्र बयान करता हुआ चला जाता है। लेकिन उसी से अगर आप पूछो कि आपका ये बच्चा जो दिन भर में आने वाले सीरियल हैं उनका नाम याद रखता है कि नहीं, सारे सीरियलों का नाम जानता है, किस टाइम कौन सी फिल्म आती है, कौन सी खबर आती है, सबका पता उसे है, लेकिन 12 साल का बच्चा हो गया, 10 साल से ऊपर का बच्चा हो गया, उसे नमाज की दुआएं याद, कहते हैं आगे चल करके सुधर जाएगा। आपने अगर आकर के ये भी कह दिया कि वो गलत रुख पर जा रहा है तो कहता है भाई बचपना है, बचपन में सब चलता है, बाद में बैठ करके हमारी शिकायतें होंगी कि हमारा बच्चा नमाज नहीं पढ़ता है, हमारा बच्चा हमारा अदब नहीं करता, अल्लाह का हक ना आपने सिखाया, ना माँ बाप का हक आपने उसे सिखाया, ना उसकी तरबियत आपने की, बल्कि आपने उसको आज़ाद छोड़ दिया, किसी ने समझाने की कोशिश की कि गलत सोहबत में बैठ करके फला चीज़ पी रहा है, आगे चल करके कुछ और पिएगा, तो कहते हैं ये चलता है, बचपन में ये सारी बातें होती हैं। किसी ने अगर इतना कहने की हिम्मत की कि आपने तो टेलीविज़न घर में भी रख रखा है और वहाँ से आपके बच्चे ख़राब होते हैं, आप नमाज की दुआएँ अकीदे के मसाइल नहीं बताते हैं, बाप फौरन जवाब देता है कि अरे मौलाना क्या बात कर रहे हैं, अगर हम उसको घर में टेलीविज़न ना लगा दें तो हमारा बच्चा जाकर के दूसरे के घरों में देखता, वाह क्या बात है, क्या समझदारी है। अगर उसी बाप से आकर के कोई शख्स कहे कि आपका बच्चा गलत बच्चों के सोबत में बैठ करके शराब पीता है तो ला करके शराब की बोतलें घर में रख देगा कि बेटा यहीं पी करके टुन हो जाया कर, बाहर जाने की तुझे ज़रूरत नहीं है। उसे दीन के मसले में बताइए कि नमाज नहीं पढ़ता है, फला काम नहीं करता है, कहते हैं सुधर जाएगा। लेकिन और किसी मसले में जब वही बाप देखता है कि उसका बच्चा तालीमी मैदान में उसका ग्राफ नीचे जा रहा है तो आकर के सख्ती के साथ पेश आता है, वो अपने बच्चे से लड़ाई ठान लेता है और सख्ती के साथ उससे पेश आता है कि तुम्हारे दर्जात घट कैसे रहे हैं, तुम खेल पे तवज्जो ज़्यादा दे रहे हो, लेकिन नमाज का मसला उठाया जाए, अकीदे का मसला उठाया जाए, कहते हैं आगे चल करके क्या करेगा, वो सीख लेगा। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये हमारे समाज की सच्चाई है जहाँ हमें तवज्जो और ध्यान देने की ज़रूरत है। मैंने आपसे कहा कि सिर्फ नमाज का मसला नहीं है, रोज़े का भी मसला है और दीगर अहकाम शरीयत का मसला है, हर ताल्लुक से अपने बच्चे के अंदर एक शुरूर बेदार करने की हमें कोशिश करनी चाहिए। सही बुखारी की रिवायत है, रोज़े के ताल्लुक से सहाबियात कहती हैं हम अपने मासूम नौनिहारों को, छोटे बच्चों को भी रोज़े का हुक्म देती थी, वो जब आखिरी दिन के आखिरी हिस्सा में भूख की शिद्दत से परेशान होने लगते थे तो आगरे के लड्डू के मानन रूई के दीगर चीज़ें बना करके उनको हम दे देती थी ताकि वो बहले रहें और फुसलाते थे उनको किसी तरीके से ताकि हमारा बच्चा भूख और प्यास बर्दाश्त करने की उसके अंदर क्या हो जाए, कुव्वत पैदा हो जाए, क्षमता पैदा हो जाए। मेरे भाई और दोस्तों, अगर बचपन में ये सारी चीज़ें कर ली जाएँ, अगर आपका बच्चा 7 साल में नमाज का पाबंद हो जाए और 10 साल में नमाज की दुआएं याद हो जाएं, तो यकीन मानें जब वो नमाज छोड़ेगा तो उसका ज़मीर उसे क्या करेगा, गिल्ट पैदा होगी, उसके अंदर गैरत पैदा होगी। लेकिन अफसोस की बात है हम ऐसे वालदेन से क्या उम्मीद रखें जो मस्जिद का रुख खुद ही नहीं करते, तो वो अपने बच्चे के ताल्लुक से इस बारे में क्या उनके अंदर एहसास और शऊर होगा। अल्लाह हमारे मुआशरे के लोगों को, हमारे लोगों को सही समझता फरमाए कि इस मामले में इस ताल्लुक से वो गैरतमंद हों। मेरे भाई और दोस्तों, नमाज के बाद बारी आती है, अकीदा है सबसे पहले,
इबादात हैं उसके बाद, इबादात में तफसील है, आप किसी एक चीज़ को लेकर के बयान कर सकते हैं, और उसके बाद तीसरा दर्जा है, तीसरा मरहला है तालीम का। एक बच्चे का हक है कि उसके माँ बाप उसे क्या करें, तालीम दें। इल्म रोशनी है, जहालत तारीकी है। अगर इल्म ना हो तो नबियों को नहीं जाना जा सकता है। अकीदे की मालूमात हमें नहीं होगी, अल्लाह से एक बंदे का ताल्लुक क्या है हमें पता नहीं चलेगा। हमारी अक्सरियत का हाल है, अगर पूछ लिया जाए ईमान के अरकान कितने हैं, इस्लाम के अरकान कितने हैं, तो खल्त मल्त नहीं, मालूम ही नहीं है। ख़ास तौर से ईमान का अरकान पूछ लिया जाए तो 80% लोग बगने झाँकते हुए नज़र आएंगे। अब आप ये बताएं, जिस शख्स को ये भी पता नहीं कि ईमान के अरकान कितने हैं, उसका ईमान कहाँ तक महफूज है, ये कौन बताएगा? उसे खुद अपने ईमान की सलामती के क्या करनी चाहिए, दुआ करनी चाहिए। तो इल्म रोशनी है मेरे भाइयों, और एक बच्चे के ताल्लुक से ये जिम्मेदारी है बाप की कि वो अपने बच्चों को अपनी पहुंच के मुताबिक अच्छी से अच्छी जगह पर तालीम दिलाने की क्या करें, कोशिश करें। याद रखें, सिर्फ ऐसी जगहों पर जहां प्राइवेट स्कूलों के नाम पर ऊंची फीस लेकर के तालीम दी जाती है और तरबियत का कोई एहतमाम नहीं किया जाता है, आपको उन जगहों से बचना है। इसलिए कि तालीम का खुलासा ही है तरबियत। ऐसा हो सकता है कि आपका बच्चा पढ़ करके डॉक्टर बन गया, वो पायलट बन गया, ऊपर उड़ने लगा, लेकिन ज़मीन पर इंसान की तरह चलना उसे नहीं आया। तो या तो आप खुद घर का माहौल इतना मजबूत कीजिए, या आप उसकी तालीम का एक्स्ट्रा कोई ऐसा बंदोबस्त कीजिए जिसको आप ट्यूशन कहते हैं दीनी तालीम का, जिसके ज़रिया से उस कमी को आप क्या कर सकें, पूरा कर सकें। वरना मेरे भाइयों और दोस्तों, तालीम के नाम पर आपने सिर्फ असली तालीम के हवाले कर दिया, तो आप यकीन माने कि कल आपको पछताना होगा। किसी साहब ने कहा कि हमने अपने बच्चे को इंजीनियर बना दिया, 7 लाख रुपया सूद पर निकाला और उसको फलां जगह पढ़ाया, और बाद में मेरे काम नहीं आया। किसी ने कहा कि फिर आपने सूद से पैसा निकाला और अपने बच्चे को पढ़ाया और आपका बच्चा बेसूद हो गया, यानी आपके लिए फ़ायदा का सबब नहीं बन सका। मेरे भाइयों और दोस्तों, एक बात ये भी याद रखें कि बच्चे की तालीम पर, उसकी सेहत पर, उसके अखराजात के ताल्लुक से जो भी खर्चा आप कर रहे हैं, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है कि इंसान एक दीनार अल्लाह के रास्ते में सदका करता है, एक दीनार इंसान किसी गरीब को दे देता है, सब सदका है, सबका सवाब है, लेकिन एक इंसान हलाल कमाई का एक दीनार, एक रुपया, एक रियाल अपने बच्चों के नफ़े पर, तालीम और तरबियत पर खर्चा है, ये सबसे ज़्यादा अजर के एतबार से बड़ा है, आदम दर्जा है ये। आप अपने बच्चे को आप सही जगह पढ़ाइए, शायान शान जो उसके मदरसा है वहाँ पढ़ाएं। आपको मदरसा ढूंढते ढूंढते दूर जाना पड़ता है, डेली लाना पड़ता है, डेली ले जाना पड़ता है, आपको उसमें कठिनाइयों से गुजरना पड़ता है, आपको ड्यूटी भी जाना पड़ता है। अल्लाह की कसम, जो भी आपको तकलीफ़ हो रही है, पैसा खर्चा करने के नाहिए से, टाइम देने के नाहिए से, जितनी आप मशक्क़त बर्दाश्त कर रहे हैं, इंदल्लाह आप माजूर होंगे और दुनिया में भी आपको क्या होगा, फ़ायदा होगा। हमारे शेख मोहतरम मुकदमे के तौर पर, तमहीद के तौर पर बड़ी अच्छी इन्होंने मिसाल दी थी कि जो किसान मेहनत करता है अपनी खेत में, बुवाई के दिन, वो कटाई के दिन क्या होता है, बड़ा खुश होता है। बच्चे जब तरबियत के मोहताज होते हैं, तालीम के मोहताज होते हैं, तो हमारे ये माँ बाप उस वक्त गफलत के शिकार होते हैं, उस वक्त इनको अपनी जवानी की मस्ती होती है, कहते हैं हमारी भी तो कोई लाइफ है, हम भी तो कोई ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, सारा कुछ टाइम उन्हीं पर लगा दें, और इस तरह के अल्फाज होते हैं, और नतीजा ये होता है जब चिड़िया खेत से चुक करके उड़ जाती है, उम्र के उस मरहले में पहुंच जाता है जहां बाप की शान में गुस्ताखी करता है, तो वो कोशिश करता है कि मैं इसको किसी तरीके से क्या कर लूं, सुधार दूं। और हैरानी होगी आप लोगों को, हैरानी होगी मेरी ये बात सुन करके, ऐसे लोग बहुत पाए जाते हैं आज हमारे समाज और माशरे में। दौर कंप्यूटर का है, साइंस का है, किसी मौलवी के पास आ करके कहते हैं मौलाना बच्चा हमारे हाथ से निकल गया, कोई तावीज़ दे दीजिए, बच्चा हाथ से निकल गया कोई तावीज़ दे दीजिए ताकि बच्चा इनके कंट्रोल में आ जाए, बच्चा बीवी के गिरविदा हो गया है, मौलाना कोई तावीज़ दीजिए पिला दूं ताकि माँ का क्या बन जाए, वफ़ादार बन जाए। वफ़ादारी आपने सिखाई नहीं, अपने हिस्से की जिम्मेदारी आपने
अदा की नहीं, अब तावीज़ और कागजी पैरहन और धागों के जरिए आप उसको क्या करना चाहते हैं, अपनी तरफ मोड़ना चाहते हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, मैंने आपसे कहा तालीम एक ज़रूरत है बच्चे की, और अगर तालीम ना हो तो ना नबियों को जाना जा सकता है, ना आखिरत को जाना जा सकता है, ना जन्नत और जहन्नम का सही इल्म होगा। वो गुमराह हो सकता है, वो बेदीन हो जाएगा, वो बदअकीदा हो जाएगा। तो तालीम की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए आपको उस ताल्लुक़ से सब्र भी करना है। बच्चा उल्टे सीधे सवालात भी आपसे करेगा, आपको उसके सवालात का जवाब बड़े प्यार और मोहब्बत से देना है। आप हर बात में गुस्सा हो जाएँ, नाराज़ हो जाएँ और आपको जवाब ना आए तो उसको थप्पड़ मार दें, ये बहुत गलत असरात उसकी ज़िंदगी में पैदा कर देगा। और अपने बच्चे बाप के तई अपने बाप के ताल्लुक़ से ना मालूम क्या की चीज़ें सोचने के लिए क्या हो जाएगा, मजबूर हो जाएगा। मैंने ख़ास तौर से एक बात कही कि बच्चे पर किया जाने वाला जो पैसा है वो हलाल का होना चाहिए। हराम का अगर आपने ख़र्चा किया है तो जो मिसाल मैंने दी है कि सूद और बेसूद हो गया, वायरस आना क्या है यकीनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे सामने है। हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो छोटे हैं, बहुत छोटे हैं, सदक़े का खजूर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया हुआ। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने से उसमें से एक खजूर उठाई, मुँह में डाल दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कखीन कखीन हसन, थूक दो इसे बेटा, थूक दो इसे। मीठा था खजूर, बच्चा क्या जाने सदका है कि क्या है। हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे के मुंह से खजूर निकाल लिया, इसलिए कि वो सदक़े का माल आले मोहम्मद के लिए हलाल नहीं है। वो हलाल नहीं है अगर बच्चे के मैदे में गया और वो हराम की शक्ल में खून में गया तो फसाद क्या होगा, ज़रूरी है। अगर ख़राब खाना आप खाएँ तो आपकी सेहत पर असरअंदाज होगा या नहीं, सड़ा हुआ खाना खाएँ या सड़ा हुआ फल खाएँ तो आपकी सेहत पर असर करेगा या नहीं। हराम की बात जब करिए कि आप हराम खा रहे हैं, हराम खिला रहे हैं अपने बच्चों को, तो वो सोचता है कि नहीं ये तो दाएं बाएं वाली बात है, या हमारा मुआशरा ये समझता है कि हराम वही है जो हमने डाका मार करके लिया है, कमीशन से लिया हुआ माल, बेईमानी किया हुआ माल, इनका दबा लिया उनका काट लिया, ये सारी चीज़ें हराम नहीं हैं। मेरे भाई और दोस्तों, ये सारी चीज़ें भी हराम हैं, इन पर भी आपकी तवज्जो और ध्यान की ज़रूरत है, वरना आपका बच्चा पढ़ कर के भी, लिख कर के भी, डॉक्टर बन कर के भी, कलेक्टर बन कर के भी आपके लिए ना दुनिया में मुफीद होगा, ना आखरत में आपके लिए क्या होगा, मुफीद होगा। हमारे बहुत सारे लोग भाई हैं जो अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहते हैं, अपने बच्चों को दुनियावी तालीम असली तालीम दिलाना चाहते हैं। मैं तालीम का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन एक बात यहाँ मैं कहना चाहता हूँ, अगर आप डॉक्टर बनाना चाहते हैं, आप इंजीनियर बनाना चाहते हैं, ज़रूरी नहीं कि सारे लोग मौलवी ही बन जाएं, आलिम ही बन जाएंगे। हर किसी मैदान में फील्ड में उम्मत की ज़रूरत है, होनी चाहिए, लेकिन आप अपनी नीयत को खारिज कर लीजिए कि हमारा ये बच्चा डॉक्टर बन करके एक मुसलमान डॉक्टर की तरह जब किसी मरीज़ के नब्ज पर हाथ रखेगा तो बिस्मिल्लाह कहेगा, वहाँ भी वो दावत का काम अंजाम देगा। एक बाप की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे के ताल्लुक से जो भी खर्चा कर रहा है, जो भी कोशिश कर रहा है, उसमें उसकी नीयत क्या होनी चाहिए, मुखलिस होनी चाहिए। और साथ ही साथ मेरे भाई और दोस्तों, हमेशा एक बाप को अपने बच्चों के लिए दुआएं करते रहने चाहिए कि रब्बे करीम हमारे बच्चों के ज़माने के खतरात से, ज़माने के माहौलियात से, शर व फसाद से महफूज रख, इज़्ज़त व आबरू को महफूज रख, उनके ईमान व अकीदे को महफूज रख, और जो ज़माने में पाई जाने वाली फितने और बुराइयाँ हैं उनसे क्या कर, महफूज रख। और ये अम्बिया की सुन्नत है मेरे भाई और दोस्तों, आप अपनी कोशिश को आखिर मत समझें, बल्कि कोशिश के साथ एक माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चे के हक़ में कभी भी बददुआ ना करें। माँ बाप की बददुआएँ भी कबूल हो जाती हैं, बच्चे को कभी भी बददुआ ना दें, उसे हमेशा दुआएँ दें, उसकी दुनियावी तरक्की के लिए, उसकी आखरत की तरक्की के लिए हमेशा उसके साथ ये दो बाजू बन करके, उसका हाथ बन करके उसके साथ खड़े रहें, उसके लिए कुव्वत बने, उसका बाजू बने, उसका दिल ना तोड़ें, उसकी हिम्मत ना तोड़ें, उसकी हौसला शिकनी ना करें, और हमेशा जवां मर्दी के साथ अपने बच्चों को शजाअत और बहादुरी की आपको क्या करनी चाहिए, तालीम देनी चाहिए। मेरे भाई और दोस्तों, तीसरा मरहला मैंने आपको बताया कि ये तालीम का है, और तालीम के मरहले के बाद दौर आता है अखलाकियात का, कि आपने अपने बच्चे के अंदर अकीदे का रूह पैदा कर लिया, आपने उसे नमाज और दीन की इबादतें जो हैं उसकी अहमियत को समझाया, उस ताल्लुक से उसको ट्रेन कर लिया, जो दीन की ज़रूरतें थीं तालीम उसको दिया, दुनिया की ज़रूरतें जो तालीम के एतबार से थीं आपने उसको आगे बढ़ने की का मौका अपनी हसबे बसात और कुव्वत और ताकत के मुताबिक और अपनी दुआओं के साथ उसको आगे बढ़ने का आपने क्या किया,
मौका दिया, दुआएं भी दी, अब ज़रूरत है बल्कि हर कदम पर, हर पल, हर लहजा कि आप अपने बच्चे के अखलाकियात पर ध्यान दें। आपका बच्चा किसके साथ बैठता है, बचपन से ही जब वो गली में उतरे खेलने के लिए तो आपको ध्यान देना चाहिए इसके साथ खेलने वाला जो बच्चा है वो किस अखलाक का है, किस बैकग्राउंड का है, किस फैमिली का है, उस फैमिली में क्या माहौल है। आपको ये बात ध्यान देनी चाहिए और सख्ती करके बच्चे को वहाँ से नहीं लाना चाहिए। अगर आपको गलत लगता है प्यार और मोहब्बत के साथ, आप खुद बच्चा बन जाइए, बच्चे के साथ खेलिए, लेकिन बच्चे को गलत बच्चों की सोहबत में न जाने दीजिए। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, लिखा है कि अगर किसी शख्स को जो सखी हो, जो कुशादा दिल हो, उसको किसी कंजूस के साथ छोड़ दीजिए, किसी बखील के साथ छोड़ दीजिए, धीरे धीरे बखीली और कंजूसी की सिफात उसके अंदर पैदा हो जाएंगी। अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह ने बड़ा उम्दा शेर कहा है कि कौवे के बच्चे के साथ अगर आसमान में उड़ने वाला जो शाहीन का बच्चा है बचपन में ही ला करके उसको क्या कर दीजिए, छोड़ दीजिए, तो शाहीन का बच्चा अपनी बुलंद परवाजी क्या करेगा, भूल जाएगा। शेख सादी रहमहुल्लाह की किताब गुलिस्तां है, बड़ी मशहूर किताब है, हमने पढ़ी है उसको। उसमें एक वाक़या शेख सादी रहमहुल्लाह ने लिखा है कि एक मरतबा वो कहीं किसी जगह से गुजर रहे थे तो उन्होंने वहाँ की मिट्टी को उठाया और सूंघा तो खुशबू आ रही थी, तो कहा कि अय मिट्टी तू महक क्यों रही है, कहा मेरे ऊपर गुलाब की काश्त होती है, गुलाब का फूल महकता है और उसकी खुशबू से ज़मीन में भी क्या होती है, महक आ जाती है। सोहबत साले तोरा साले कुनत, सोहबत ताले तोरा ताले कुनत। ये माँ बाप की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चों को बेहतरीन दोस्त अता करें, अपने बच्चे को देखें कि किसकी सोहबत में बैठता है, वरना सोहबत लाख तालीम के बावजूद, आपकी लाख तरबियत के बावजूद अगर वो बच्चा चंद घंटों के लिए गलत अखलाक के बच्चों के साथ बैठा तो गाली देना सीख लेगा, बदजुबानी करना सीख लेगा, झगड़ना और लड़ना सीख लेगा। तो मेरे भाई और दोस्तों, आपको इस बारे में चाहिए कि आप मुहतात रहें, आप ध्यान दें, आप हमेशा फ़िक्रमंद रहें कि हमारे बच्चे के अखलाकी मामलात में हम कहाँ तक कामयाब हैं। और मैंने आपसे कहा कि अखलाक का बाब बड़ा वसी है, अखलाक को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अकमलुल मोमिनीना ईमानन अहसनहुम खुल्का, ईमान के एतबार से कामिल तरीन मोमिन कौन है, जिसके अखलाक क्या हों, बुलंद हों, आली हों। एक इंसान डिग्रियां बहुत अच्छी ले लिया, ऊंची डिग्री, लेकिन उसका अखलाक नहीं है, बिल्कुल वो कागज़ का फूल है, फूल की कीमत उस फूल की कीमत होती है जिसमें क्या हो, खुशबू हो। जिस इंसान के यहाँ अखलाक ना हो वो इंसान नुमा दरिंदा है मेरे भाई। तो अखलाक को इंसानी ज़िंदगी में, चाहे वो ज़ुबान के नाहिये से, चाहे वादा और पाबंदी के नाहिये से, चाहे मामलादारी के एतबार से, चाहे ज़िंदगी के और दीगर जो मसाइल हैं उन तमाम ताल्लुक़ से, आपको उसके अखलाकियात के ताल्लुक़ से बहुत ही ज़्यादा हसास रहना है। और ज़िंदगी के हर पल में एक बाप को अपने बेटे के साथ क्या रहना है, खड़ा रहना है। अगर पढ़ाई के नाम पर उसने उसको बिल्कुल आज़ाद छोड़ दिया तो यहाँ भी ख़तरा है कि पढ़ करके वो आसमान में उड़ने लगा लेकिन ज़मीन पर चलना उसे नसीब सही ढंग से नहीं हुआ, वो इंसान नहीं बन सका, चे जाए कि उसे आप सही ढंग का क्या कह सकें, मुसलमान। तो मेरे भाई और दोस्तों, मैंने आपसे कहा कि एक बाप की ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चे के ताल्लुक़ से इस मामले में मुहतात रहे। एक ख़ास बात जो मैं आपके सामने कहना चाहता हूँ, मगरबी तहज़ीब बिल्कुल अजदहा बन करके मीडिया के नाम पर, सोशल मीडिया के नाम पर, फेसबुक के नाम पर, व्हाट्सएप के नाम पर, नामालूम क्या क्या ऐप हैं जो चल रहे हैं दुनिया में, हमसे आप ज़्यादा जानते होंगे इस मैदान में। एक बाप की ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चे को समझाए। ये भी गलती है कि लाठी ले करके हमने कानून पास कर दिया किसी मुफ्ती की तरह, किसी हाकिम की तरह, ये देखना बंद, वो छुप करके देखेगा और ख़राबी पैदा होगी। आपकी ज़िम्मेदारी है आप बताएं कि व्हाट्सएप में क्या चीज़ इस्तेमाल करने की है और कैसे इस्तेमाल करने की है, फेसबुक में क्या चीज़ इस्तेमाल करने की है और बेटा इसको कैसे मुफीद बनाने की है। एक बाप की ये भी ज़िम्मेदारी है, बाप बन करके, वो बड़ा भाई बन करके, वो
हर कदम पर अपने बच्चे की रहनुमाई करे जहां उसे ज़रूरत पेश आए, वरना यकीन मानो यूरोप के इशरत कदों से उठने वाला हर तूफान हमारे घरों को सुनामी की तरह बहा ले जाएगा। आज देखिए मुसलमान बच्चों को, मुसलमान बच्चियों को, बड़ा सा मोबाइल है, कान में लगा हुआ लीड है, लिबास तो आप जाने आपने ज़माना हमसे कम नहीं देखा होगा, पता नहीं चलता है कि ये मुसलमान है या कोई और है। जब पूछो तो हर सीने में लैला का दिल नज़र आता है और हर मर्द के सीने में मजनू का दिल नज़र आता है। मेरे भाइयों, ये तरबियत का बहरान है। हमने अपने बच्चों को मोबाइल तो दे दिया, लेकिन मोबाइल के सही इस्तेमाल को हमने नहीं सिखाया, हमने नहीं बताया कि ये ज़िम्मेदारी है मेरे बेटे, इसमें ये चीज़ें देखोगे तो तुम्हारी आँखों को क़यामत के दिन जवाब देना पड़ेगा। तुम ज़ुबान अगर गलत इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारी ज़ुबान की भी गिरफ्त क़यामत के दिन। इन्नस्समा वल्बसरा वल्फुआदा कुल्लु उलाइका कानान हुम मसूला। ये बाप की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे को इन मसाइल में क्या करें, बिल्कुल भाई बन करके बड़ा, बाप बन करके बड़ा, उसको समझाना चाहिए और उसको इस तरह पेश आना चाहिए कि बच्चा उसके साथ अपने मामलात को क्या कर सके, शेयर कर सके। आप अगर हिटलर बन जाओ हर मामले में, क्यों बच्चा हिम्मत ही ना कर सके आपसे, आपकी अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल सेपरेट कर ले और नेहा खाने में ना मालूम किन किन गुनाहों की वादियों में भटके। यकीनी माने में कहीं ना कहीं आपने अपने बच्चे से जो बाप और बेटे का रिश्ता था, उस रिश्ते को आपने क्या कर लिया है, उस एतमाद और भरोसे को क्या कर लिया है, कमज़ोर कर लिया है। तो मेरे भाई और दोस्तों, मैंने आपसे कहा कि अखलाकियात के ताल्लुक से हमें बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत है, हर कदम पर बच्चे के साथ खड़े होने की ज़रूरत है और बच्चे को सही दोस्त फराहम करने की ज़रूरत है। अपने दोस्तों में से आप बता सकते हैं कि बेटा फलां के साथ आप बैठ सकते हो, इन मसाइल में आप उनसे बहस कर सकते हो, ये चीज़ें आप सीख सकते हो। अगर आपने कहीं देखा कि वो किसी गलत जगह बैठ रहा है तो आप पूछ सकते हैं कि बेटा आपका फलां के साथ बैठना किस माना करके है, मेरे लाल मुझे समझ में आता है कि तुम वहाँ ना बैठो तो ज़्यादा बेहतर है। शायद जो तबादले ख्याल होता है, हैवार का अंदाज़, गुफ्तो शुनीद का अंदाज़, ये आपके लिए मुफीद होगा। आप एकदम बिल्कुल ताकत के बलबूते पर किसी चीज़ को नाफिज करने की कोशिश करेंगे, रिश्ता बाप और बेटे का क्या होगा, टूट जाएगा। तो बचपन से लेकर जवानी तक नहीं, ज़िंदगी के हर मोड़ पर आपका बेटा बेटा है, आपकी आँखों का तारा है और उसके साथ आपको खड़े रहना चाहिए। अल्लाह से दुआ है कि परवरदिगार आलम हमें एक बेहतरीन बाप और घर के लिए एक बेहतरीन मुरब्बी और एक बेहतरीन शौहर और एक बेहतरीन बेटा और एक बेहतरीन भाई बनने की तौफीक अता फरमाए। रब्बे करीम हमारे में जो लोग साहिब औलाद हैं उनको अपनी ज़िम्मेदारियों से सही माने में ओहदा बरा होने की तौफीक अता फरमाए। इलाहल आलमीन हम में से जो बे औलाद हैं उनकी दुआओं में तासीर दे दे, उनकी गोद को, सूनी गोद को हरी कर दे, औलाद की नेमत से उन्हें भी मालामाल कर दे और उन्हें तौफीक दे कि वो अपनी ज़िम्मेदारी को अपने नवमौलूद के ताल्लुक़ से सही माने में अदा कर सकें, ताकि वो बच्चा आगे चल कर के समाज के लिए, मुआशरे के लिए, मिल्लत के लिए, माँ बाप के लिए, ख़ानदान के लिए सही वारिस जो बने और सब के लिए वो मुफीद हो सके। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये चंद बातें थीं जो मैंने आपके सामने कैफ मुत्तफ़िक़ पेश की। अल्लाह से दुआ है कि इन बातों में अल्लाह तासीर दे और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। के तौर पर मैं कोई बात और कहना चाहता हूँ कि आम तौर से हमारे माशरे के अंदर ये बात देखी जाती है कि हम बच्चे की उम्र का बहुत रोना रोते हैं कि बच्चा हमारा अभी बहुत छोटा है और हम इसे अकीदे की तालीम कहाँ दें, बच्चा हमारा अभी बहुत छोटा है, हम इसे अभी क्या सिखाएं, बच्चा हमारा तो अभी, हमने भी आपसे ये बात कही है कि बच्चे की ज़हनी साख और उसके नमू को देख करके ही माँ बाप गार्जियन कोई इकदाम करेंगे, लेकिन हर मसले में बच्चे की उम्र को बहाना बनाना ये कहाँ तक दुरुस्त है। आइए मैं असलाफ़ के चंद वाक़यात बयान करना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए कि ख़ुद आप जा रहे हैं, सवारी पर सवार हैं अब्दुल्ला, जिन्हें बाद में हिब्रुल उम्मा कहा जाता है, छोटे से बच्चे हैं लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अकीदे की तालीम दे रहे हैं। या ग़ुलाम इन्नी वालिमो का कलेमात, ऐ ग़ुलाम मैं चंद बातें तुम्हें सिखा रहा हूँ, गिरह बांध करके उसको तुम रख लो,
आप देखें अल्लाह के रसूल उन्हें सिखा रहे हैं कि नफ़ा और नुकसान का मालिक कौन है, अल्लाह है। उम्मत पूरी इकट्ठा हो जाए किसी को कोई फ़ायदा पहुंचाने के लिए, अल्लाह ना चाहे तो ऐसा नहीं होगा, और अगर नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे अल्लाह ना चाहे तो कोई किसी को नुकसान बाल भी का। आप देखें छोटे हैं अब्दुल्ला, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदे की कितना मजबूत दर्स और तालीम अल्लाह के रसूल दे रहे हैं। आप और देखें असलाफ की जिंदगियों में, तबकात इब्ने साद में एक वाकया मैंने मुताले के दौरान पढ़ा था, जहन से उस वक्त बात निकल गई थी, हिशाम इब्ने उरवा इब्ने जुबैर का, मुहद्दिस हैं अपने ज़माने के वो, तबकात इब्ने साद में इब्ने साद ने यह वाकया नकल किया है कि वो मदीना में दर्स दिया करते थे इल्मे हदीस के, मदीना के मुहद्दिस वही थे, और जब मस्जिद में दर्स दे करके उन्हें फुर्सत मिलती तो बाहर जब जाते तो प्ले ग्राउंड या उस ज़माने के हिसाब से जो कुछ भी था, बच्चे खेल रहे होते उनको पकड़ लेते किसी बच्चे को, और उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सिखाते, उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सिखाते। बात साथी आता है या शागिर्दों में से ही कि हिशाम आप इस छोटे के बच्चे को क्या सिखा रहे हैं, कहाँ यही बच्चे कल के क्या बनेंगे, मुहद्दिस बनेंगे, पता नहीं कल हम जिंदा रहें या ना रहें। फिक्र देखें, एहसास और ध्यान देखें, उम्मत के बच्चों के तई उनकी तड़प देखें कि दर्स से उठ करके इतना बड़ा मुहद्दिस एक छोटे से बच्चे से जो है बैठ करके गौर से बातों बातों में हंस करके उसे कोई चीज़, कोई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुना दे कि बेटा देखो ये अल्लाह के रसूल की हदीस है। आप यकीन मानो मासूम से बच्चे को अगर वो बदमाशी पे उतर आए मस्जिद के अंदर आपके घर में, कह दो नहीं बेटा अल्लाह के नबी फरमाते हैं, नहीं बेटा अल्लाह का हुक्म है, फौरन वो बच्चा क्या हो जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा, और आपकी बात को सुनने के लिए वो समझता है, इसलिए कि आपने उसे बताया है कि बाप माँ से भी कोई सुपर से सुपर कोई है ज़ात जो रब की, और वो फौरन उसको सुनने के लिए क्या होता है। तो किस्से कहानी की शक्ल में असलाफ की ज़िंदगियों में आप देखोगे कि शुजात और बहादुरी के किस्से, असलाफ के वाक़यात तारीखी, उनको बयान करना उनकी सीरत का हिस्सा रहा है। इमाम अबू दाऊद सुनन अबी दाऊद कुतुबे सित्ता में से उनकी किताब कितनी मशहूर किताब है, उनकी ज़िंदगी के ताल्लुक से भी एक वाक़या याद आ गया मुझे कि अब्दुल्ला उनके बेटे थे, किनके, इमाम अबू दाऊद के, हदीस की इतनी मशहूर तरीन किताब उन्होंने लिखी, बहुत छोटे थे उनके बेटे अब्दुल्ला। उस ज़माने में गाड़ी घोड़ा या इस कहीं जाने का इतना बंदोबस्त, नकलो हमल का, ट्रांसपोर्ट का इतनी आसानी नहीं थी, पैदल चला करते थे लोग, वो उनको साथ ले लेते थे, वो पैदल चल नहीं पाते थे, बच्चे थे, उनको अपने कंधे पर, कभी दाहिने पर, कभी बाएं पर, कभी पीठ पर, लोग कहते थे कि अबू दाऊद आखिर इतनी जतन, इतनी मशक्क़त, इतनी तकलीफ़ छोटे से बच्चे को क्यों ले आते हो। कहा अल्लाह की कसम जिन लोगों के पास मैं जाता हूँ, जिन बुज़ुर्गों की खिदमत में हाजिर होता हूँ, उनसे हमारे बच्चे को दुआएँ मिल जाएँ, उनसे मुलाकात की सआदत हो जाए, हमारा बच्चा उनकी मजलिसों में बैठने का शर्फ हासिल हो जाए, बच्चा बड़ा होगा ये बुजुर्ग दुनिया से चले जाएंगे, उसे बैठने का मौका, छोटे हैं मासूम हैं उनके बेटे, कौन, अब्दुल्ला, और छोटे से बच्चे को कंधे पे बिठा करके बाप दूर अपना सफर, अपना तालीमी सफर है, अपना जा रहे हैं तो बच्चे को भी साथ में लिए जा रहे हैं कि बच्चा भी उस मजलिस में बैठेगा, देखें नन्हा बैठा हुआ है, मेरी बात को गौर से सुन रहा है, उसके दिल में ये जज्बा पैदा होगा बड़े होने के बाद कि मौलाना लोग ऐसे कोई दीन की बात बताते थे, जो आप उसके जहनो दिमाग में जो खेती करोगे वो उसके यहाँ क्या होगा, बैठेगा। यही अब्दुल्ला आगे चल करके मुहद्दिस नहीं, इतने बड़े मुहद्दिस बने कि बगदाद में जब उनका दर्स चलता था तो उनके दर्स में शरीक होने वाले लोगों की ताली 40-50 हज़ार के दरमियान हुआ करती थी, डेली उनके दर्स में इतने लोग क्या होते थे शरीक। तो माँ बाप, जैसा कि मैंने कहा था कि तालीम के ताल्लुक से जब आप कुछ भी पढ़ाएं, जो आपको मुनासिब लग रहा है, बस ये है कि तुम शौक से कॉलेज में पढ़ो, चर्ख पे घूमो, बस एक बात बंदे आजिज की रहे याद, अल्लाह और उसकी हकीकत को ना भूलो। अगर आप कुछ और पढ़ा रहे हैं तो
आप अपनी नीयत को खालिस रखें और आप जिस तरह से ज़रा सी भी कमज़ोरी कहीं आप देखते हैं किसी सब्जेक्ट में तो फौरन एक्स्ट्रा टीचर रखते हैं। ऐसे एक बाप की जिम्मेदारी है कि दीन के ताल्लुक से, अकीदे के ताल्लुक से, ईमानियात के ताल्लुक से, क़ुरान की तालीम के ताल्लुक से, क़ुरान की तिलावत के ताल्लुक से, क़ुरान की तजवीद के ताल्लुक से, अल्लाह की किताब अजीम है, उसकी अजमत भी उसके ज़हन व दिमाग में बिठानी चाहिए आपको। आप पूरी तवज्जो के साथ उसका इश्तरा बंदोबस्त आपको करना क्या होगा, ज़रूरी होगा। उसके साथ रात में सोते हुए सहाबा के किस्से, नबी से मोहब्बत के किस्से, नबी की इस्लाम के तई, इस्लाम के नशर व इशात के तई, नबी के साथियों की इस्लाम के नशर व इशात के तई क्या कुछ कुर्बानियाँ थीं, बातों बातों में आप जो बड़े बूढ़े बचपन में सिखा देते हैं ऐसा जहनो दिमाग में रासिख हो जाता है, बैठ जाता है मेरे भाइयों, कि फिर वो उसको कोई चीज़, कोई थपेड़ा उसको हटा नहीं सकता। एक ख़ास बात जो मुझे और कहनी थी और बहुत ज़रूरी बात है, मैंने आपसे कहा कि अकीदे पर ध्यान, उसके साथ इबादात पर तवज्जो, फिर मैंने कहा अखलाकियात और तालीम के ताल्लुक से उस पर जितना ज़िम्मेदारी आपकी कैपेसिटी आपकी सलाहियत के हिसाब से है वो करेंगे आप। और उसके बाद एक और बात, अपने बच्चे के अंदर ख़ास तौर से इस माशरे और इस माहौल में, मैं बैठा तो मुझे इस महीने का फरवरी और 14 तारीख और उस तनाजुर में मेरे जहन में एक जो है शोर उठा और मैंने कहा यार मुझे बोलना था लेकिन मैं शायद जो है इस पर तवज्जो नहीं दिला सका। आज समाज और माशरे में माहौल ये बन चुका है कि जो हमारे बच्चे कल के कायद हैं उनके जहन व दिमाग में ग़ुलामी या तकलीदाना जहन ऐसा बन चुका है कि अपने पास सब कुछ रखते हुए वो गैर कौमों की तहजीब, तकलीद, लिबास और रहन सहन में उनकी क्या करते हैं, नक़ाली करते हैं। मेरे भाइयों, एक मुसलमान की अलग शनाख्त होती है, पहचान होती है। इस्लाम एक ज़िंदगी, जो इस्लामी ज़िंदगी है उसकी क्या करता है, तालीम देता है। आपको अपने बच्चों को ये भी सिखाना है कि तुम जहाँ भी पढ़ो बेटा, जहाँ भी रहो, तुम मुसलमान बाप की औलाद हो। तुम अपनी ज़िम्मेदारियों को अपने लिबास के तई, अपने कल्चर के तई, अपनी तहजीब के तई, अपने त्यौहार के तई, ऐसा नहीं कि बेपैदी का लौटा है कुछ भी कर लिया सेकुलर के नाम पर। पता चला कि ईद मिलाद की शक्ल में पता नहीं कितने इलाद इन्होंने बनाए, वो तो बिदात रही, वैलेंटाइन हो गया तो फलाना हो गया, ना उसमें जाने की क्या कबाहत है, क्या बुराई है। हर किसी को, हर तूफान को, आधे आने वाली जो यूरोप सी है, हम उसको मशरूब समझ करके क्या हो जाएं, पी जाएं, और जब वहाँ की इल्मी तरक्की का मसला है तो वहाँ ज़ीरो बन जाएं। हमारे बच्चों की, हमारे नौजवानों की यही सूरत हाल है। जो यूरोप में तालीमी तरक्की है साइंस में, टेक्नोलॉजी में, वो हम नहीं अपना पाते हैं, उसमें हम शाज़ो नादिर ही हमारे बच्चे आगे बढ़ पाते हैं। यकीनन अल्लाह की कसम खाता हूँ, जब मैं किसी बाअदब लड़के को देखता हूँ तो मुझे बड़ी खुशी मिलती है कि इसके बाप में कोई है रूहानियत जिसने इसकी सही ढंग से क्या की है, तरबियत की है। अगर कोई बच्चा अदब से आपसे, प्यार आपसे बात करता है, तहजीब से बात करता है, तो सीना खुशी के मारे चौड़ा होने लगता है कि किसी मुसलमान शरीफ बाप का क्या है, ये बेटा है। वरना बदतहजीबों को तो जिस रोड पे चाहो टपोरी बताला, जिन्हें कहा जाता है रंग रूपिए, वो कहीं भी मिल जाएंगे। मेरे भाइयों, उसमें कसूर सिर्फ उसका नहीं है, उसके घर का है, उसके माँ बाप का है, उसके समाज का भी है, एक बहुत बड़ा हाथ उसके समाज का भी है। एक वाक़या बेसफ़े का याद आता है कि कोई मौली साहब थे, किसी बच्चे को देखा कि वो खड़े खड़े पेशाब कर रहा, तो उन्हें बड़ी गैरत आई कि इसको पकड़ता हूँ और ले जा करके इसके बाप से इसकी शिकायत करता हूँ। तो पता चला बाप खड़े नहीं बल्कि वो दीवार पर ही पेशाब कर रहा था। हाँ, तो ये तहजीब आज हमारी है कि हम कहने को तो मुसलमान हैं, खतना करा लिया है, और हम सेकुलर के चक्कर में हम हर चीज़ में, हर त्यौहार में, हर फंक्शन में, हर खराबी में, हर चाहे वो पतंग नहीं कटी पतंग हो उड़ाने लगते हैं, चाहे वो वैलेंटाइन हो, चाहे और कोई टाइम हो, उसमें भी शादी हो, ब्याह हो, माथे की तिलक हो, पांव का घुघरू हो, फलान हो, ये तमाम चीज़ों में
बच्चा हो या बच्ची हो उसको बताना है तुम कौन हो, तुम्हारी शनाख्त क्या है, तुम्हारी पहचान क्या है, रब से तुम्हारा रिश्ता क्या है, दीन का तुमसे तकाजा क्या है, मुतालबात क्या हैं। तुम बेटे तरक्की ज़रूर करो लेकिन दीन हाथ से देकर अगर आज़ाद हो मिल्लत तो फिर ऐसी तिजारत हमें माकूल नहीं है। तरक्की के नाम पर हम दीन को, अपने अकीदे को हम दे दें, हम अपनी तहजीब को दे दें, अपनी शनाख्त खो दें, अपनी पहचान हम खो बैठें, अपने आप को हम जो है गायब कर दें, तो मेरे भाई ऐसी तरक्की ऐसी तालीम हमें मंजूर नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों ज़रूरत है कि इन मसाइल में भी हमें क्या होना चाहिए, हसास होना चाहिए। टूटे फूटे कुछ अल्फाज थे जो भी मैंने फिर से जोड़ दिया है, अल्लाह ताला इसको भी हम सब के लिए नफा बख्श बनाए। और सबसे पहले इन तमाम बातों पर जो हमने कही हैं रब करीम हमें उन पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए। और हम आज़म करें कि जाते वक्त दुनिया से ऐसी औलाद छोड़ेंगे कि ज़माना कहेगा कि ये फलां का बेटा है। ये आज़म कर लें। बीवी तो एक ज़रूरत है, शौहर एक ज़रूरत है, लेकिन उस ज़रूरत की तकमील के वक्त आपके अज़ाइम बड़े बुलंद होने चाहिए कि हमारे नुतफे से, हमारी रीढ़ से, हमारी पीठ से जो निकलेगी औलाद वो दीन का खादिम बनेगी। उसकी शनाख्त, उसकी पहचान इस्लाम होगी, उसका आइडेंटिटी कार्ड इस्लाम होगा, कुरान उसकी पहचान होगी, इस्लाम उसकी शनाख्त होगी, उसकी पेशानी रब के दरबार में झुकेगी। वो चेहरे से ही नहीं, लिबास ही से नहीं, उसके कौल व किरदार से भी इस्लाम की गवाही टपकेगी। अल्लाह हमें तौफीक दे दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।